ये है समुद्री जगह का सबसे खतरनाक और अजीब जानवर जो आज भी जिंदा है। हाँ, यहाँ ऑक्टोपस की ही बात हो रही है। साइंटिस्ट का तो ये भी मानना है कि ये जानवर इस दुनिया का नहीं बल्कि किसी और दुनिया से आया है। इसके अंदर ऐसी चीजें हैं जो किसी और जानवर में है नहीं। एक तो इनकी कुछ प्रजातियां डायनासोर के जमाने से है। इनके सोचने समझने की शक्ति इंसानों से कई गुना ज्यादा है और एक फीमेल ऑक्टोपस 4 लाख से ज्यादा अंडे दे सकती है। और इसकी कुछ प्रजातियां तो इतनी खतरनाक है जिसके जहर का कोई इलाज नहीं। ऑक्टोपस की 2 प्रजातियां सबसे जहरीली है, ब्लू रिंग ऑक्टोपस और कैटोर ब्लू रिंग ऑक्टोपस। ये इतना खतरनाक है कि इसके जहर से 26 लोग मर सकते हैं। तो जहाँ भी ये दिखे बस भाग जाना।